The worst enemy in drug addiction treatment and brain treatment is common sense. Never in your life ever use common sense. Whenever you use common sense, it is going to kill you. Kidney khatarnak bimari hai. Common sense use karni worst. सब समझते हैं ना कॉमन सेंस जेडी के ऐसी हर वेले कहनी है हां कॉमन सेंस है मेरी कॉमन सेंस है अपना दिमाग लगाते हैं हां हुन जब आप कॉमन सेंस नु छोड़ते हैं फिर आती है की है साइंटिफिक सेंस असि सारे साइंस च बिलीव करने वाले हैं एंड साइंस जेडी है 100% रिजल्ट देती है तुसी देखो के 10 लाख जहाज रोज उड़ते हैं 10 लाख जहाज लैंड करते हैं तो देखो के कट तो कट 20-25 करोड़ लोग हर वेले मोबाइल यूज कर रहे हैं सारी साइंस है जो तो आप अपने बच्चे नू बचाने वेले गल करनी है उदो असी साइंस नू छड़ के किसी होर चीज नू मान लईए फिर दसो कि किड्डा वड्डा सिर अच्छा साइंस की कहती है कि जो भी इस वेले दे हिसाब नाल बेस्ट प्रोटोकॉल है ना उन फॉलो करो बस साइंस कुछ नहीं कहती हो साइंस कोई एदा एडवांटेज नहीं लेंदी साइंस कोई नहीं क्रेडिट लेंदी साइंस कहती है कि जिंदगी दे विच बेस्ट प्रैक्टिसेस नू फॉलो करो साइंस ये नहीं कहती कि बेस्ट प्रैक्टिसेस नू डिस्कवर करो इन्वेंट करो साइंस कहती है कि तुहाडा अपने को इन्ना टाइम नहीं है साइंस कहती है कि बेस्ट जिहड़े है प्रैक्टिसेस है उन्हां नू फॉलो करो हुण तुसीं दसो बेस्ट प्रैक्टिसेस फॉलो करनियां किन्नियां इंपॉर्टेंट है हुण जिन्नी देर तक असीं बेस्ट प्रैक्टिसेस नू फॉलो नहीं करांगे उन्हां दी रिस्पैक्ट नहीं करांगे उन्नी देर कॉमन सेंस साडे अंदर आती रहेगी एंड कॉमन सेंस जिहड़ी है आ जा बेटा बैठ की कहिंदे तू कह रहा मैं बैठने कोई बोल रही थी कॉमन सेंस जिहड़ी है ना ਉਹ ਬੈਸਟ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸਿਸ ਤੋਂ ਪਰੇ ਲੈ ਜਾਂਦੀ ਅਸੀਂ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਛਾ ਇਹਦਾ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਇਹ ਹੈ ਲੈਂਥ ਆਫ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਇਹ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਫੈਮਿਲੀ ਦਾ ਕਨਸੈਪਟ ਹੀ ਹੈ ਦ ਬੈਸਟ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸਿਸ ਇਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਵਰਕਿੰਗ ਔਨ ਮੀ ਫਸਟ ਜਿਹੜੀ ਮਦਰ ਹੈ ਉਹ ਮਦਰ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰੇ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰੇ ਹਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ ਐਂਡ ਸਾਈਕੈਟ੍ਰਿਸਟ ਆਪਣੇ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰੇ ਸਾਈਕੋਲੋਜਿਸਟ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰੇ ਬੈਸਟ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸਿਸ ਇਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਵਰਕਿੰਗ ਔਨ ਮੀ ਫਸਟ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠਣ ਲੱਗਿਆ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੇ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰੂੰਗਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਵਾਸਤੇ ਐਲੀਜੀਬਲ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਵੀ ਆਰ ਵਰਕਿੰਗ ਔਨ ਆਰ ਸੈਲਵਸ ਐਂਡ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬੈਸਟ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸਿਸ ਨੂੰ ਹੀ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਖੇਡ ਸਕਦੇ by talking something out of common sense ke meri siyanap hai kehndi hai main tuhanu dass dinna meri siyanap nahi kuch kehndi jehdiyan best practices baniyan hai na oh hazaran lakhan patients nu treatment de duran learn karke oh chu galtiyan kat ke science de hisab nal unhan nu roze revise kita janda ji samajh lo kitni important gall hai 400 ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਟੌਪ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਈਕੈਟ੍ਰਿਸਟ ਅਤੇ ਸਾਈਕੋਲੋਜਿਸਟ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਨਿਊਰੋ ਸਾਇੰਸਿਸ ਐਕਸਪਰਟ ਹੁੰਦੇ ਆ 400 ਦੇ ਕਰੀਬ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਬੈਠਦੇ ਆ ਅਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਡਿਸਕਵਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਡਿਸਕਵਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਦੇ ਉੱਪਰ ਫਿਰ ਜਾ ਕੇ ਇੱਕ ਬੈਸਟ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਬਣਦੀ ਹੈ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਬੈਸਟ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਮੰਨਣੀ ਹੈ ਕਿ ਕੋਮਨ ਸੈਂਸ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਮਨ ਕੀ ਕਰਦਾ ਕੋਮਨ ਸੈਂਸ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰੀਏ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਤੋਂ ਸਿਖਾਇਆ ਗਿਆ ਬਈ ਅਕਲ ਕਰ ਕੋਮਨ ਸੈਂਸ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਮਝ ਕਰ ਇੰਨੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਬਈ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਬ੍ਰੇਨ ਡੈਮੇਜ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆ ਸਕਦੀ ਵਿਲ ਪਾਵਰ ਯੂਜ਼ ਕਰੋ ਹੁਣ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਬਈ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਬ੍ਰੇਨ ਡੈਮੇਜ ਹੈ ਜਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਹੈ ਜਾਂ ਡਿਊਲ ਡਾਇਗਨੋਸਿਸ ਹੈ ਜਾਂ ਅਡਿਕਸ਼ਨ ਹੈ ਜਾਂ ਕੁਛ ਹੈ ਉਹ ਕਾਮਨ ਸੈਂਸ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਯੂਜ਼ ਕਰੇਗਾ ਜੇ ਉਹ ਕਾਮਨ ਸੈਂਸ ਯੂਜ਼ ਕਰੇਗਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨਹੀਂ ਬਚ ਸਕੇਗਾ ਅਤੇ ਜੇ ਫੈਮਿਲੀ ਕਾਮਨ ਸੈਂਸ ਯੂਜ਼ ਕਰੇਗੀ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਉਹਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਏਗਾ ਹੁਣ ਫੈਮਿਲੀ ਸਟਰਕਚਰਡ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਿਉਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇੰਕਲੂਡਿੰਗ ਅਸੀਂ ਤਿੰਨੇ ਸਟੇਕ ਹੋਲਡਰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਨਾ ਅਸੀਂ ਫੈਮਿਲੀਜ਼ ਅਤੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਅਸੀਂ ਤਿੰਨੇ ਜਾ ਇਕੱਠੇ ਕੰਮ ਕਰੀਏ
एंड तिना का एक ही एटीट्यूड है कि असी अपने पेशेंट नू दी लाइफ सौखी करनी है. दैट इज़ द वन थिंग कॉमन गोल साडा सारिया का कॉमन गोल है. ठीक है. सो असी की कर रहे हैं कि फैमिली दी पावर नू यूज कर रहे हैं टू ट्रीट द पेशेंट टिल आर पेशेंट रिगेन्स इज मेंटल स्टेबिलिटी. बस यही है फूड की. देखो मैं तुहानू एक साइंटिफिक सेंस दसा. वो कहते हैं कि एक कैमिकल चेंज होंगी है, एक फंक्शनल चेंज होंगी, एक स्ट्रक्चरल चेंज होंगी है. जो साढ़े को पेशेंट्स आते हैं तकरीबन उन्होंने 10 ईयर्स डिजीज स्टार्ट हुई नूं होंदे है, उस तो बाद साढ़े को आते हैं. उसके दौरान की होंगे कि कैमिकल चेंजिस जड़ियाँ वो फंक्शनल चेंजिस बदल जाएँ, तो फंक्शनल जड़ियाँ स्ट्रक्चरल चेंजिस बदल जाए. डॉक्टर आमिन है उन्होंने स्पैक्ट स्कैन है गया, उसके विच उन्होंने दसिया कि किड़े किड़े ड्रग्स ते किड़े किड़े इंसान उन्हां दा ब्रेन डैमेज किस तरह होंदा पिया स्पैक्ट स्कैन तो. अच्छा हुण उन्होंने एक वह कहिंदा है कि इट इज़ ऑल साइकेट्रिक प्रॉब्लम्स एट वन टाइम यू कैन टैल दैम कि इट्स ए ब्रेन डिसऑर्डर. शायद लोगों का कंसैप्ट हाले मैंटल या साइकेट्रिक नूं लैके इन्ना क्लीयर नहीं है, स्टिगमा आ जाता. वह कहिंदा कि तुसीं इहनूं ब्रेन डिसऑर्डर ही करो. एंड अल्टीमेटली असीं कर की रहे हुण ब्रेन डिसऑर्डर ट्रीट कर रहे हैं. एंड ब्रेन के स्ट्रक्चरल डिफेक्ट आए हुए जिमें पार्किंसनिज्म चाहते हैं, डिमेंशिया चाहते हैं, होर कई डिजीज के आते हैं, इस तरह ही स्ट्रक्चरल डिफेक्ट आए हुए. हुण जे स्ट्रक्चरल डिफेक्ट आए हैं तो कॉमन सेंस की कहती, इतने कॉमन सेंस की करेगी? बेटे अगे आ जाओ, थोड़े वास्ते सीट रखी हुई है. सो लेट सी के जदों भी असी अपनिया लाइफ दियां प्रॉब्लम्स नू कॉमन सेंस नाल ट्रीट करांगे ते उस चीज़ नू नहीं ड्राफ करांगे. हुण तुसी भी कोई भी प्रोग्राम अजकल करते हो ते असी पहला देखते हैं जी हाँ बेस्ट किहड़ी जगह ते हो रहा है, उन्होंने ये बारे की किया, यही कहने उहदे नाल इह हुंदा कि साडी भज दौड़ साडी सिर खपाई ते साडा रोज दा जिहड़ा डाउट हुंदा खत्म हो जाता है. एंड वी स्टार्ट टू ट्रस्ट. असी देखते हैं कि 4-5 बेस्ट साइट्स किहड़ियां हैगियां, उन्होंने उपर असी फोकस करते हैं. तो जो आप ब्रेन की गल आती है तो पता ब्रेन तो सब तो कॉम्प्लीकेटड है, हार्ट नालों भी, किडनीज नालों भी, लंग्स नालों भी. जिन्ना कॉम्प्लीकेटड ब्रेन है ना, इन्ना होर कोई चीज़ नहीं है. तो हुण तुसी देखो कि जे इस बैकग्राउंड नूं आपां लैके चलीए साइंटिफिकली तो वी शुड यूज साइंस. हुण जो तुसी क्वेश्चन पुछोगे आई वॉन्ट बी आंसरिंग बट द साइंस वुड बी आंसरिंग बेस्ट साइंटिफिक आंसर. एंड इसमें एक बड़ा ज़बरदस्त साइंटिफिक सेंस है कि बचपन से छोटे होते से हमने ये देखा है कि किसी की बेइज्जती करेंगे तो ये ठीक हो जाएगा, किसी को पनिश करेंगे तो ये ठीक हो जाएगा. ये हमारा बिलीफ सिस्टम पिछले हजारों सालों से चल रहा है, आज तक नहीं हम इसको बदल पाए कि कोई बेइज्जती कोई पनिशमेंट कभी भी किसी इंसान को सुधार नहीं सकती. हाँ उसको बिगाड़ सकती है, उसका ब्रेन डैमेज कर सकती है, उसको उस चीज़ के लिए इम्यून कर सकती है कि पहले बेइज्जती होती है तो बेइज्जती से क्या होता है, मूड खराब. मूड खराब होता है तो मूड ठीक करने के लिए बंदा क्या करेगा, मूड ठीक करने के लिए बंदा क्या करेगा, नशा करेगा, एनी शॉर्टकट, एनी एडिक्टिव बिहेवियर. तो आप देखें कि पनिशमेंट करने के बाद आपने उस चीज़ को बढ़ा दिया. तो हम यहाँ पे कहते हैं कि आपने बेइज्जती नहीं करनी, नुक्ताचीनी नहीं करनी. क्यों? क्योंकि ये एक रेमेडी है कि अगर आप नुक्ताचीनी करोगे तो आप बेइज्जती रुक नहीं पाओगे, तो जब आप बेइज्जती करोगे तो आप पेशेंट का मूड खराब कर दोगे और पेशेंट उसी टाइम जाके ड्रग्स ले लेगा. तो ये साइंटिफिक सेंस आया कि आपने ये दो काम तो बिल्कुल नहीं करने, राइट. तो दूसरी बात जो आप कह रहे हैं ना कि why this system is not understanding, the system is understanding but very in a very very slow pace. एक चीज होती है कि आप कोई जब कोई बड़ी चीज होती है ना तो आप एकदम से जागृत होते हो और आपको बहुत सी मतलब मन में चीजें आती हैं, लेकिन थोड़ी देर के बाद हम ना डिसेंसिटाइज हो जाते हैं उस सिस्टम ने और हमारी जो एंग्जाइटी है ना फिर वो कम हो जाती है. शुरू में एंग्जाइटी बहुत होती है देख के कि ये क्यों सिस्टम ऐसा नहीं चल रहा,
लेकिन थोड़ी टाइम के बाद हम डिसेंसिटाइज हो जाते हैं, जैसे हम अब क्लीनलीनेस को देख के हम डिसेंसिटाइज हो गए, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता कितना गंद पड़ा है, क्या हुआ है, कितना है, क्लीनलीनेस एनवायरनमेंट को लेके हमने अपने आप को डिसेंसिटाइज कर लिया। तो हमने हर वो चीज, ब्रेन क्या कहता है कि अगर आप उसका हल नहीं करते हो तो आहिस्ता आहिस्ता से आपका ब्रेन डिसेंसिटाइज हो जाता है, तो आपको वो चीजें नॉर्मल लगनी शुरू हो जाती है, उसको हम कहते हैं न्यू नॉर्मल। तो उसमें क्या होता है कि बंदा एंग्जाइटी से बोर्डम में चले जाता है। अच्छा, जब आप इंसान बोर्डम में चले गया तो उसकी मोटिवेशन भी कम हो गई, और कल जब मूड खराब होगा तो वो दोबारा से ड्रग्स ले ले। तो आपका जो पहली मतलब इनिशियल मोटिवेशन आई थी, अब ये मोटिवेशन कम हो गई। एक बात और है कि जब हम हमारी फैमिलीज इनिशियली उनको पता चलता है कि उनका बेटा अडिक्ट है या उनका बेटा बीमार है, तो उस टाइम पे उनकी एंग्जाइटी टॉप पे होती है। लेकिन जब उनको पता चलता है कि अच्छा तू ना लिया कर, तू ऐ ना करया कर, तू ना जाया कर, तेन पैसे नहीं देने, तेन ऐ करना है, थोड़े जे साल लंघते हैं ना, तो जिहड़ी फैमिली है उस तो डिसेंसिटाइज हो जाती है। जिन्नी देर कोई बहुत वड्डा मसला ना आए, उन्हें लगता है नॉर्मल है, उठी सवेरे ने गालां कटतियां, मैं इनू कटतियां, आपस के लड़ाई झगड़ा होया, किसी ने हाथ चुकता, और इनिया चोरी करना, स्टील करना, घरों बाहर जाना, रन अवे करना, यह नॉर्मल हो जाती चीज़ा। एंड इतों तक मैं देखा है कि बहुत सारिया फैमिलिया ने ना क्राइम नू भी बिल्कुल नॉर्मलाइज कर लिया, दे हैव गॉट डिसेंसिटाइज। हुण उन्होंने मन च आता ही नहीं है कि कभी यह सिस्टम नू चेंज किया जाए। यू आर वेरी राइट, वी नो समथिंग, नॉलेज बहुत है, लेकिन यह है कि हम इतना डिसेंसिटाइज हो गए हैं कि हम किसी सिस्टम को इम्प्रूव ही नहीं करना चाहते। आप ड्रग एडिक्शन की प्रॉब्लम को ले लें, कौन से लोग हैं जो इतनी इनिशिएटिव ले रहे हैं, अवेयरनेस है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। आपके पास करोड़ों नंबर हैं, आपके पास इतना डाटा है, आप एक मैसेज भेज दो कि एक डिजीज है, इतना ही शुरू कर दो। 100 times आप कहते हो कि ये ऐड देनी है, ये ऐड देनी है, गुटके की ऐड देते हैं बड़े बड़े लोग, तो उसकी जगह के गवर्नमेंट दे ऐड के पी इट इज ए डिजीज। हर मैच में आपको लगता है कि आप ये मतलब विन कर सकते हो 1 crore rupees, तो छोटी सी एक नीचे बात आती है, इसकी लत लग सकती है। तो हमने क्या कर रहे हैं, हम ना वैसे नहीं है जैसे हम कर रहे हैं, तो वी आर नॉट सिंसियर। हाँ, जब हमारे बच्चे के साथ होता है तो हम तब थोड़े से उस टाइम पे तड़पते हैं, लेकिन किसी के साथ होता है तो हम उसको नॉर्मल समझते हैं और गंदा कह देते हैं, या उसको घटिया कह सकते हैं, या उसको क्रिमिनल कह देते हैं, या उसको कहते हैं कि इसको सजा दो ताकि इसको पता चल जाए। और सबसे जो खराब चीज हो रही है ना जी, वो है बेइज्जती एंड सजा। अब एक बार किसी की शर्म उतर गई ना, तो उसने अब कुछ भी कर लेना। आगे ही उन लोगों की सेल्फ एस्टीम कम होती है, बेइज्जती करके, नुक्ताचीनी करके हम और उनकी सेल्फ एस्टीम कम करते, इसलिए ये सिस्टम ऐसे के ऐसे चल रहे हैं। आई वुड लाइक टू ऐड समथिंग सर। मैम, आप जो सिस्टम की बात कर रहे हो, थोड़ा सा आप जो सिस्टम की बात कर रहे हो वैसा एग्जैक्टली इम्प्लीमेंटेड है एक जगह दुनिया में, यूरोप में किसी कंट्री में ऐसा है, शायद डेनमार्क, जिसका कई बार नाम आया है कि हैप्पीएस्ट कंट्री ऑफ द वर्ल्ड। वो उनका जो जेल होता है, एकदम छोटा सा रूम होता है, हॉस्टल रूम जैसे, बेड होता है, स्टडी टेबल होती है, बुक्स होते हैं उसमें। तो उनका कॉन्सेप्ट ये है कि आप इसमें 5 साल रहो, जितनी भी आपको सज़ा मिली है, और आप बैठ के सोचो कि मैंने क्या गलती की और क्यों की, और उसको आप अपने आप रिजॉल्व करो अपने माइंड में। एकदम उनको बहुत अच्छा ट्रीटमेंट दिया जाता है और उनको इनकरेज किया जाता है कि आप अपनी गलती से सीखो ताकि आप आगे से ये नहीं करोगे। बट इंडिया के जो जेल्स हैं वो इतने ख़राब हैं अंदर से कि आप अगर किसी को भी उसमें डाल दो तो बंदा जब बाहर आता है तो वो इतना टूट के आता है कि वो और क्राइम करने के लिए रेडी होता है। सो दिस जेल थिंग यू सेड इट इज़ ऑलरेडी बीइंग इम्प्लीमेंटेड इन 1 or 2 countries। डेनमार्क की स्टोरी ऐसी है कि एक टाइम पे आया था कि वहाँ पे सुसाइड रेट 60% हो गया था और फिर 40% के करीब जा रहा था। इतना ज़्यादा सुसाइड रेट हो गया था। एक फिनलैंड है, तो ये कुछ कंट्रीज ऐसे हैं जहाँ की पॉपुलेशन बहुत कम है।
लेकिन वहाँ का सुसाइड रेट इतना ज़्यादा था कि वो डेवलप कंट्रीज हैं, लेकिन उन्होंने फिर स्टडी किया कि क्या चीज़ है जिसकी वजह से ये हो रहा है। तो फिर उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त एक रिसर्च की जिसमें उसने लाइफ स्किल ट्रेनिंग प्रोग्राम और बहुत सारे प्लेइंग एडवेंचर्स और बहुत सी चीज़ें बनाई जिसकी वजह से फिर अब वहाँ पे सुसाइड रेट सबसे कम हो गया एंड दे हैव बिकम हैप्पी नेशंस। सो यू आर एब्सोल्युटली राइट के वी नीड टू टेक दीज थिंग्स। हमारा जो ये सारा प्रोग्राम है ना, ये सारा लाइफ स्किल, लाइफ स्किल पहले आपके अंदर एक चाहत पैदा हो, शौक पैदा हो, फिर हम स्किल्स सिखाते हैं कि अच्छा ये भी सीख लो, ये भी सीख लो, लाइफ स्किल व्हिच वी शुड हैव लर्नड अदरवाइज आल्सो। हां जी आपके पास है नहीं नहीं ये करना सर, जिस तरह जे कोई एडिक्ट या जा दो तरीके नाम करके ओदा काम शुरू हुंदा हुंदा, या तो उन्हें मैमरी आउंदी है कोई लम्मा पिया आ मैमरी आ गई शराब की बोतल पीती दी है होर, या तुरे जाते ट्रिगर कदे देख ली कदे इस तरह के दो ज़्यादा मेरे मेरे केस तो इदा शुरू होंगी है। जो देखता आ या वो पहला पहली मैमरी आँदी आ, तुम कहते प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स यूज अपन करनी चाहिए है ना, वो जो मैमरी आँदी आ और या देखता वो तो पहले वो तो उस टाइम पर पहली चीज की करनी चाहिए एडिक्ट नूं, सो फर्स्ट थिंग ही शुड डू। जिहड़ी तुसीं गल कीती ना कि जे कोई यूफोरिक रिकॉल आंदा तो उस वेले की करना चाहिए, क्योंकि साडा इहदा मतलब की हुंदा कि जदों असीं कोई चीज़ देखी उहने ट्रिगर ऑन करता उहदे नाल साडियां इमोशन चेंज हो गईआं, उहदे नाल साडी मैंटलाइजेशन साडे अंदर दे सोच विचार चेंज हो गया, साइकोलॉजिकली असीं रिलैप्स करके एंड दैन उस तो बाद एक अर्जेंसी पैदा हो गई। अर्जेंसी नूं असीं रोक नहीं पाते, असीं अर्जेंसी ते जाके सानूं समझ आती है, बट असीं फिर उस वेले कहने कि फोन ते कट लैना वैसे मैं लाइफ से तो छड्ड ही देना। बट तुसीं दसो जिहड़ा असीं यह डाटा इंटरवेंशन करते हैं ना, जिहड़ा कि 1 2 3 4 5 6 पॉइंट्स होंगे है जिहड़े कि डिसफोरिक होंगे है, हुण वह डिसफोरिक पॉइंट जिहड़े आ तुहानूं तैयार करते हैं उस इवेंट वास्ते ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਯੂਫੋਰਿਕ ਨੂੰ ਕਾਊਂਟਰ ਕਰ ਸਕਣ। ਦ ਓਨਲੀ ਥਿੰਗ ਵਿਚ ਕੈਨ ਕਾਊਂਟਰ ਐਟ ਦੈਟ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਟਾਈਮ ਇਜ਼ ਡਿਸਫੋਰਿਕ ਰਿਕਾਲ। ਹੁਣ ਬੈਠੇ ਹੈ ਕੀ ਨਾਮ ਤੁਹਾਡਾ? ਹਾਂਜੀ ਅਮਿਤ। ਅਮਿਤ ਅਮਿਤ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸੁਣਾਈ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਸੈਂਸੇਸ਼ਨਲ, ਕਿ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਡਿਸਫੋਰਿਕ ਰਿਕਾਲ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਮਦਰ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋਈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜਨ ਮਤਲਬ ਸੰਸਕਾਰ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੁੱਕਣ ਵਾਸਤੇ, ਤੇ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਡਰੱਗਸ ਕੀਤੀਆਂ ਤੇ ਫਿਰ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੰਸਕਾਰ ਕਰ ਪਾਇਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਇਹੀ ਸੀ ਨਾ। ਹੁਣ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਏ ਡਿਸਫੋਰਿਕ ਰਿਕਾਲ। ਸਾਡਾ ਬ੍ਰੇਨ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਾੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਾ, ਜੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਇਨਸਲਟ ਹੁੰਦੀ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੱਲੇ ਹਾਈਡ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਅਤੇ ਗੁੱਡ ਪਾਰਟ ਜਿਹੜੇ ਯੂਫੋਰਿਕ ਮੂਵਮੈਂਟਸ ਆ ਉਹ ਬਾਰ ਬਾਰ ਰਿਪੀਟ ਹੁੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਸ ਬ੍ਰੇਨ ਦੀ ਸਟਰਕਚਰ ਨੂੰ ਸਮਝ ਗਏ ਹਾਂ ਕਿ ਬ੍ਰੇਨ ਦੀ ਸਟਰਕਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਡਿਸਫੋਰਿਕ ਰਿਕਾਲਸ ਨਹੀਂ ਰੱਖਾਂਗੇ ਉਹ ਇੰਨੀ ਸਪੀਡ 'ਚ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਆਈ ਆਲਵੇਜ਼ ਸੈਲ ਕਿ ਵੀ ਇਟ ਇਟ ਸ਼ੁਡ ਬੀ ਇੱਕ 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 ਗੋਲੀ ਮਾਰੀ ਆਪਾਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਮਸ਼ੀਨ ਗਨ ਚੱਲਦੀ ਹੈ AK-47 ਉੰਨੀ ਜਲਦੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਡਿਸਫੋਰਿਕ ਰਿਕਾਲ ਆ ਜਾਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਫਿਰ ਡਿਸਫੋਰਿਕ ਰਿਕਾਲ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉਹ ਯੂਫੋਰਿਕ ਰਿਕਾਲ ਨੂੰ ਕਿਲ ਕਰ ਦਿੰਦੇ। ਸੋ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਪ੍ਰਪੇਅਰ ਫੋਰ ਦੈਟ ਐਂਡ ਜਿੰਨੀ ਓਨੈਸਟੀ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰਪੇਅਰ ਕਰਾਂਗੇ, ਜਿੰਨੀ ਇਹਦੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸ ਤੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਇਹ ਟ੍ਰਿਗਰ ਹੈ ਮੇਰਾ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਅਵੋਇਡ ਕਰਨਾ ਉਹ ਟ੍ਰਿਗਰ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੇ ਟ੍ਰਿਗਰ ਆ ਵੀ ਗਿਆ, ਸਮਟਾਈਮਸ ਇਟ ਯੂ ਆਰ ਨੋਟ ਇਨ ਕੰਟਰੋਲ ਆਫ ਇਟ, ਟ੍ਰਿਗਰ ਆ ਗਿਆ ਟੀਵੀ 'ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਕਿਤੇ ਆ ਗਿਆ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਤੁਹਾਡੀ ਡਿਸਫੋਰਿਕ ਰਿਕਾਲ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਮਰੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰਿਵੈਂਟ ਕਰ ਸਕੇ। ਦੇ ਆਰ ਸੋ ਮੈਨੀ ਅਦਰ ਥਿੰਗਸ ਬਟ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦਾ ਵਨ ਥਿੰਗ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਫਾਰ ਅਸ। ਹੁਣ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਅਮਿਤ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅਮਿਤ ਨੂੰ ਵੀ ਨਾ ਕਦੀ ਭੁੱਲੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਅਮਿਤ ਨੂੰ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਅਮਿਤ ਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਸੇਮ ਵਾਲੀਆ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋਈ ਕਟਕ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਉੱਥੇ
ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੰਸਕਾਰ ਹੋਣਾ ਸੀ, ਲੋਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੰਸਕਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਉਹ ਆਪ ਪੀ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਤੇ ਪੀ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਡੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਰੱਖ ਕੇ ਪੀ ਰਹੇ ਸੀ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੰਸਕਾਰ ਕੀਤਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਹੋਸ਼ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ। ਸੋ ਹੁਣ ਇਹ ਦੱਸੋ, ਇਹ ਡਿਸਫੋਰਿਕ ਰਿਕਾਲ ਹੈ ਬਿਮਾਰੀ? ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਬਿਮਾਰੀ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਨਾ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਿਮਾਰੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ, ਇੰਨੀ ਨਟੋਰੀਅਸ ਹੈ ਨਾ। ਤੁਸੀਂ ਵਿਦ ਇਨ ਟੂ ਡੇਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਫੀਲ ਕਰਾਏਗੀ ਯੂ ਆਰ ਸੋ ਗੁੱਡ, ਯੂ ਆਰ ਆਲ ਬੈਲੈਂਸਡ, ਵਾਈ ਡੂ ਯੂ ਨੀਡ ਦਿਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਐਡਾ ਲੈਂਥੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਿਉਂ ਕਰਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਸਮਝ ਆ ਗਈ। ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਡਿਸਫੋਰਿਕ ਰਿਕਾਲ ਨਹੀਂ। ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਯੂ ਕੈਨ ਟੈਲ ਬੈਟਰ। ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਬਾਤ ਹੈ ਸਰ। ਕੰਧਾ ਨਹੀਂ ਦੇ ਪਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਮਦਰ ਦੀ ਡੈਡ ਬੋਡੀ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪਈ ਸੀ ਪਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਰੋਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਡਰੱਗ ਲਿਆ ਉੱਪਰ ਜਾ ਕੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਰੋਇਆ ਆ ਕੇ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਸੰਸਕਾਰ ਤੇ ਵੀ ਸੀਗੇ ਏਦਾਂ ਹੀ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਆਪਣੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਕੇ ਘਰੋਂ ਤੁਰਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਇਸ ਤੋਂ ਬਗੈਰ। ਪਰ ਇਹ ਬਹੁਤ ਖਤਰਨਾਕ ਬਿਮਾਰੀ ਸਰ, ਇਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਫੜ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ, ਬਹੁਤ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਸਰ ਇਹ ਮਤਲਬ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮਿੰਦਾ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਕੀ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਸੀ ਉਦੋਂ ਮੈਂ, ਬਟ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਹ, ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਮੇਰੀ ਬਿਮਾਰੀ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਕਰਾ ਰਹੀ ਸੀ। ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਰ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਕੇ ਨਹੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਹਰਮਿਟੇਜ ਜਾ ਕੇ ਪਤਾ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਡਾਟਾ ਇੰਟਰਵੈਂਸ਼ਨ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਜਾਂ ਘਰੋਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਲੈਟਰਸ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕੁਛ ਕਰਦੇ ਪਏ ਸੀ, ਸਾਨੂੰ ਹੋਸ਼ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦਾ। ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਡਾਟਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਸਬਕੌਂਸ਼ੀਅਸ ਅਨਕੌਂਸ਼ੀਅਸ ਮਾਈਂਡ ਚ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਉੱਤੋਂ ਤੋਂ ਯਾਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਬਟ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾ ਦੇਖੋ ਸਾਇੰਟਿਫਿਕ ਹੈ, ਇਹ ਹੁਣ ਬੈਸਟ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸਿਸ ਹੈ ਕਿ ਡਾਟਾ ਇੰਟਰਵੈਂਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਬਿਊਟੀਫੁਲ, ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਇਸ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਕੋਈ ਫੈਕਟਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਹਿ ਲਓ ਸਮਝਾ ਲਓ, ਇਹ ਹੁਣ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉਹਦੇ ਬੈਸਟ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਦਾ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਫਿਰ ਆ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਬੇਟੇ ਨੇ ਗੱਲ ਕਹੀ, ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਟੌਕਸਿਕ ਸ਼ੇਮ ਬੜੀ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਆਪਣੀ ਮਦਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਬਟ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਆ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਮੇਰੀ ਬਿਮਾਰੀ ਨੇ ਕੀਤਾ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਤੇ ਮੇਰੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋ ਗਈ। ਵੈਨ ਯੂ ਆਰ ਯੂ ਕੈਨ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਫੈਮਿਲੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਤੇ ਮੇਰੀ ਬਿਮਾਰੀ, ਬੇਟੇ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਤੇ ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ। ਜੋ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸੈਪਰੇਟ ਕਰੋਗੇ ਨਾ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦਿਨੋਂ ਇੱਕ ਡਿਫਰੈਂਟ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਰਿਕਾਰਡ ਨਿਕਲੇਗਾ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਾ ਉਹ ਮਾਫ਼ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਯਾਰ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਤੜਪਾਇਆ। ਸਰ ਇੱਕ ਰਿਕੁਐਸਟ ਸੀ ਮੇਰੀ ਆਪਸੇ, ਜੋ ਅਭੀ ਹਮਨੇ ਬਾਤ ਕੀ ਨਾ ਆਪਸੇ ਉਸਸੇ ਰਿਲੇਟਡ ਇਹ ਮੇਰੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਮਾਨਤੇ ਹੈ ਤੋ ਕਿਆ ਇਸ ਲਈ ਲੋਕੋ ਕੋ ਛੋੜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਏ, ਔਰ ਅਗਰ ਆਪ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਔਰ ਆਪ ਇੱਕ ਅੱਛਾ ਡਰਾਫਟ ਬਣਾਏ ਤੋ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕੋ ਯਾ ਲੋਕੋ ਕੋ ਜੋ ਵੀ ਸਟੇਕ ਹੋਲਡਰਸ ਹੈ ਉਨਕੋ ਜਗਾਨੇ ਕੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤੋ ਕੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਏ, ਮੁਝੇ ਐਸਾ ਪਰਸਨਲੀ ਫੀਲ ਹੋਤਾ ਹੈ। ਪਰ ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਆਪਕੀ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਹੋ ਤੋ ਮੁਝੇ ਲਗਤਾ ਹੈ ਉਨਕੋ ਹਿਲਾਨੇ ਕੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਏ ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਕੋ ਲੇਕਰ ਜੋ ਹਮਨੇ ਅਭੀ ਪਹਿਲੇ ਬੋਲਾ ਕਿ ਇਸਕਾ ਉਨਕੋ ਯੇ ਸਮਝਾਨਾ ਯਾ ਅਵੇਅਰ ਕਰਾਨਾ ਹੈ ਕਿ ਯੇ ਸੋਚ ਕੀ ਕਮੀ ਹੈ, ਯੇ ਕ੍ਰਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਸਕੋ ਲੇਕਰ ਆਪ ਕਿਆ ਕਹੇਂਗੇ ਸਰ? ਮੈਂ ਤੋ ਕਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਹਮੇ ਸਭ ਕੋ ਯੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਏ। ਸਰ ਹਮ ਆਪਣੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਆਈ ਲਾਈਕ ਟੂ ਐਡ ਫਰਸਟ ਕਿ ਸਰ ਇਜ਼ ਆਲਰੇਡੀ ਡੂਇੰਗ ਫਾਰ ਸੋ ਮੈਨੀ ਇਅਰਸ। ਇੱਕ ਸਰ ਕਾ ਆਰਟੀਕਲ ਆਇਆ ਥਾ ਸਰ, ਵੋ ਔਨ ਦਾ ਟਿਪ ਆਫ ਆਈਸਬਰਗ ਵਾਸ 93 93 ਯਾ 94 ਮੇ ਸਰ ਨੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਟਾਈਮਸ ਮੇ ਯਾ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨ ਮੇ ਆਰਟੀਕਲ ਲਿਖਾ ਥਾ ਕਿ ਅਬ ਯੇ ਹੋਨੇ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਅਵੇਕਨਿੰਗ ਕਾਲ ਟੂ ਦ ਗਵਰਨਮੈਂਟ। ਔਰ ਤਬ ਸੇ ਲੇਕਰ ਅਬ ਤੱਕ ਸਰ ਨੇ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਵਿਊਜ਼ ਦੇ ਹੈ, ਲੋਟ ਆਫ ਪੀਪਲ ਲਾਈਕ ਰਾਜ ਸਰ ਦਿਸਾਈ ਐਂਡ ਆਲ ਦੇ ਹੈਵ ਕਮ, ਕਿਰਨ ਬੇਦੀ ਕੇਮ ਐਂਡ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਵਰਕਡ ਵਿਦ ਸਰ, ਸੋ ਵੀ ਹੈਵ ਬੀਨ ਟੂ ਕਾਲਜਿਸ, ਹਮ ਸਕੂਲਸ ਮੇ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਸਕੂਲ ਵਾਲੇ ਕਹਤੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਯੇ ਬਾਤੇ ਨਹੀਂ ਹਮ ਕਰ ਸਕਤੇ, ਵੀ ਗੋ ਟੂ ਕਾਲਜਿਸ, ਵੀ ਹੈਵ ਬੀਨ ਟੂ ਆਰਮੀ BSF, ਮਤਲਬ ਹਮ ਸਭ ਈਵਨ ਜੋ ਰਿਕਵਰਡ ਐਡਿਕਟਸ ਹੈ ਵੀ ਹੈਵ ਬੀਨ ਔਨ ਸਟੇਜ ਸ਼ੇਅਰਿੰਗ ਆਰ ਸਟੋਰੀਜ਼ ਕਿ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ
तो डेफिनेटली सर की तरफ से तो मैं कहूंगी सर इज डेफिनेटली डूइंग, बट यू आर सेइंग इट इज राइट. हम लोग भी तो ओपनली यहाँ पे आके नहीं बोलते. आई मीन आई हैव नो शेम टू टेल दैट मेरे हस्बैंड का ट्रीटमेंट हुआ, मेरा बच्चा बैठा यहाँ ट्रीटमेंट हुआ, क्योंकि ये बीमारी थी एंड आई गॉट इट ट्रीटेड एंड दे आर इन रिकवरी. बट अभी भी टॉक्सिक शेम लोगों का हील नहीं हो रहा है. बट सर को अभी पीछे एक बहुत बड़ा विमेन का एनजीओ है, दे हैड कॉल्ड यू नो कि जैसे घर में बिहेवियरल इश्यू होते हैं, सर प्रिवेंटिव साइकेट्री पे भी बहुत काम कर रहे हैं. बट वी नीड मोर एंड मोर पीपल मे बी लाइक ट्रू. मतलब हर एक को अपने स्टेटस के हिसाब से, मतलब देखो छोटी सी बात कहता हूँ, हमें जब वीडियो सुन रहे हैं तो आप अपने ग्रुप में एक ये वीडियोस ही शेयर करते हैं, बस वीडियो शेयर करते हैं, ये पुन का काम हो सकता है. 100 घरों में ये जाएगी, उसमें से एक किसी को लगता है. सर हफ्ते में कम से कम 4-5 लोग तो आते ही है हमारे पेशेंट्स. अभी सर ये आर्टिकल पढ़ा था, ये वीडियो में सुना था, आज ही आई रिसीव्ड ए कॉल दैट समवन फ्रॉम अमृतसर हु इज स्टैंडिंग फॉर द इलेक्शंस wants to see me, के मुझे बताएं कि क्या क्या कर सकते हैं. So, मतलब ये होता रहता है, लेकिन ये political gains के लिए नहीं होना चाहिए ना. हाँ. हमें तो ये चाहिए कि ये कुछ करें, कुछ implement करें. हाँ. जब किरण बेदी आए थे ना, तो उन्होंने बोला था ये एक मॉडल रिहैब है. मतलब ये इसको मॉडल है. जब हेल्थ सेक्रेटरी आए हमारे वहां पे, उन्होंने बोला ये मॉडल है, ऐसा मॉडल हमें पंजाब में और चाहिए. सब फिर भूल गए वो, लेकिन उनके पास और बड़े काम है. सर एक चीज और यहाँ पे जानना चाहेंगे हम कि जो रेशियो है ना केसेस के अपने पास, तो पंजाब से ज्यादा है या अदर स्टेट का, मतलब क्या होगा? मतलब लॉट ऑफ स्टेट्स, पंजाब तो बदनाम है बस, अदरवाइज तो सर हर जगह. मैम मुझे ऐसा लगता है कि हम लोग बोल तो देते हैं कि हमें पता है हम वो चीज कर रहे, बट सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट चीज ना ये होती है कि सेल्फ अवेयरनेस भी होना चाहिए. जैसे जब आपको सेल्फ अवेयरनेस होगी उसके बाद ही आप दूसरों को बता सकते हैं, ले सकते हैं, आप किसी और को बोल सकते हैं कि आप भी कदम उठाइए. ट्रू. अगर आप खुद से कदम उठा रहे फिर आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि सब लोग मेरे साथ चलेंगे. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. ये बहुत बड़ी बात है. मतलब इट शुड स्टार्ट फ्रॉम आवर रियलाइजेशन व्हेन वी सी आवर पेन, और मतलब देन लव्ड वन की पेन देखते हैं तो फिर हमें लगता है कि अच्छा हमने इतना लेट क्यों किया. हमारा बच्चा 10 साल से कर रहा था, ही वाज आस्किंग फॉर हेल्प इन अ डिफरेंट वे, बट वी वर ट्राइंग टू यूज कॉमन सेंस. चलो हमने यहाँ पे आके हमें पता चल गया ये पेन डिजीज है. तो ये आप मतलब जब हम टॉक्सिक शेम को छोड़ेंगे ना, तो देखना ये चीज चेंज हो जाएगी. तो अभी क्या है कि हम स्पेक्ट स्कैन को दिखाते हैं यहाँ पे कभी कभी, और वहां पे यही आता है कि ब्रेन डैमेज हुआ हुआ है. तो ये एक ब्रेन डिजीज है, ब्रेन डैमेज हुआ है, ब्रेन की सर्कुलेशन नहीं चल रही है, ब्रेन में करंट नहीं आ रहा है. तो ये केमिकल है, मैंने वाइटल साइंस बताए हैं 5, उसमें है कि डोपामीन है, सेरोटोनिन है, ऑक्सीटोसिन है, एंडोर्फिन है एंड एड्रेनालिन है. इन 5 का बैलेंस बनना ही ये वाइटल साइंस है. अब हमें वाइटल साइन देखने के बाद भी अगर हमें लगे कि भाई ये एक टॉक्सिक शेम वाली बात है, तो फिर हमें शायद we have not been able to use. ये वाइटल साइंस वैसे हैं जैसे मैं पूछता हूँ डॉक्टर साहब, मतलब अपने सबॉर्डिनेट से, कि उस पेशेंट के वाइटल्स ठीक हैं, जो रात को पेशेंट आया उसके वाइटल्स ठीक है. वाइटल्स का मतलब है कि अगर वाइटल्स ठीक है फिर बाकी की बात करते हैं. तो अगर हमें भी अवेयरनेस आ जाए कि पहले हम देखें कि अपने वाइटल्स हमारे ठीक हैं, पहले हमारे वाइटल्स ठीक हैं, अगर हमारे वाइटल्स ठीक हैं तो फिर हमारे पेशेंट के वाइटल्स कैसे हैं, हमारे क्लीग्स के वाइटल्स हैं. अगर हमारे वाइटल्स ठीक नहीं है तो लेट्स टेक ए पॉज एंड गो टू योर क्लीग एंड आस्क योर काउंसलर कि भी आई नीड टू टॉक टू यू, मेरे को लग रहा है कि मेरे वाइटल्स ठीक नहीं है, मेरे को लगता है मेरे को गुस्सा आ रहा है, मेरे को लगता है कि मेरे को एंग्जाइटी हो रही है, मेरे को लगता है कि मेरे अंदर कुछ ना कुछ पास्ट को लेके टॉक्सिक शेम चल रही है. तो ये चीज़ें अब हम बिल्कुल ही डिफरेंट तरीके पे, मतलब बायोकेमिस्ट्री इन्वॉल्व हो गई है. तो इतने बढ़िया अब कॉम्बिनेशन है कि आपको जैसे आप टेम्परेचर देखते हैं, हम ब्लड ग्लूकोज लेवल देखते हैं, ब्लड यूरिया देखते हैं, इलेक्ट्रोलाइट देखते हैं, ऐसे ही ये वाइटल साइंस है. मेरे को सिर्फ इतना ऐड करना था कि मैंने जितना नोटिस किया है, जैसे जैसे न्यू हम आते हैं इस प्रोग्राम में, हम चाहते हैं कि बाहर वाले समझें, और हम उसमें ना थोड़ा ज्यादा अगर लग जाते हैं तो हम इश्यू से हट जाते हैं. हाँ मतलब
ये बात बिल्कुल ठीक है, अगर हम ठीक हो जाएंगे ना तो हमें देख के बहुत से लोग ठीक हो जाएंगे। अगर हम ओपनली बात करनी शुरू कर देंगे ना तो लोग भी हमें सीरियसली लेंगे। तो वैसे आप जाओ तो वहां से टकराव मिलता है, वहां से ऑफेंसिव, फिर बंदा कहता है यार चलो मैं अपना ही काम करता हूँ। टकराव इज नॉट ए इजी थिंग, हाँ इट इज ऑलवेज बी, बट ये बात करने की बिल्कुल ठीक है कि वी कीप ऑन वर्किंग ऑन आवर सेल्स। जैसे हमारे बहुत से कुलीग्स हैं, बहुत से पेशेंट्स हैं, तो उन्होंने टॉक्सिक शेम छोड़ दी है, तो वो तो अब आराम से बैठ के यहाँ भी बात कर लेते हैं कहीं किसी की। ये टॉक्सिक शेम होती है, इसलिए हम सोचते हैं कि बाहर वाले पहले करें, हमें नहीं करनी क्योंकि टॉक्सिक शेम नहीं फेस करनी सर। हाँ जी सर, जैसे आपने बात करी टॉक्सिक शेम की, या फिर जैसे आपने बोला कि अगर हम लोग जो अगर किसी को गुस्सा आ रहा है, किसी को स्ट्रेस हो रहा है, तो हम लोगों ने पहले इसको नॉर्मल बना दिया है, राइट? हमें पहले ये अवेयरनेस देनी जरूरी है कि ये चीजें नॉर्मल नहीं है, वो हमने एक स्केल ऑलरेडी ऊपर कर दिया है कि इतना तो चलता है, दैट इज नॉट समथिंग विच इज करेक्ट। तो जब वो नॉर्मल हम चेंज करेंगे देन उसके बाद वी कैन टेक द स्टेप, तब पता चलेगा ना कि ये प्रॉब्लम है। मेंटल हेल्थ होती है कि आप अपनी रोजमर्रा की जो जिंदगी के स्ट्रेसेस हैं, अपने काम कर सकते हैं, अपना रूटीन कर सकते हैं, और फिर आप सोसाइटी को भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। और अगर 15 दिन से ज्यादा आप में कोई ऐसा फेज रहता है, वो रहता है, सो दिस इज व्हाट सर इज आल्सो ट्राइंग टू से कि हर चीज की साइंटिफिक अब डेफिनेशन बन चुकी है कि मेंटल हेल्थ का क्या मतलब है, हेल्दी होने का, हेल्दी माइंड का क्या मतलब है। But and the thing is, it is there, everything is on mobile now. Right. So we are searching for YouTube, khane ki recipe, COVID ne sabne dhoond dhoond ke khane banaye, but nobody is studying about depression. We can't say at this age ki we don't know. But ma'am, agar let's suppose koi अब 1-to-1 पर्सन की बात करो, हम बहुत बड़े स्केल पे नहीं जाते हैं, लेट्स सपोज हम यहाँ पे 100 जाने बैठे हैं, हम बात कर रहे हैं, अगर मुझसे कोई बंदा बात करेगा या मैं उसका बिहेवियर देखूंगी कि इसमें कुछ ज्यादा हो रहा है, दिस इज नॉट नॉर्मल, तो आई थिंक वी शुड टॉक अबाउट इट कि इतना स्ट्रेस लेना अच्छा नहीं होता। जब हम ये अवेयरनेस देंगे ना कि उनको भी पता चलेगा कि स्ट्रेस का भी एक लेवल होता है, राइट? जैसे सर ने बोला वाइटल्स हैं, तो वो अब हर एक बंदा तो वाइटल्स नहीं चेक कर रहा है, लेकिन आप उसके बिहेवियर से जज कर सकते हो कि अगर उसको कुछ पैनिक है या कोई उसको इशू है। अब मेंटल हेल्थ की, मेंटल हेल्थ की छोटी सी बात है, एक बंदा जा रहा है शॉपिंग के लिए, तो उसको वो चीज चाहिए नहीं, वो विंडो शॉपिंग के लिए गया है, लेकिन उस वहां जाके एक चीज है जो 70% रिबेट पे लगी हुई है, तो आप कहते हैं कि ये ब्रांड है, ये कभी 70% पे नहीं आएगा, तो आप वहां से जाके ले आते, ये मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम। आप एक एक बंदे, मैं थानू एक एग्जांपल कल भी दिती सी आरटीडी ते ओदी, एक पेशेंट है, उन्होंने एक अपना बाइक बुक कराया, काफी महंगा, मैनू नहीं पता कि किस तरह सीगा, एक 1.5 करोड़ का बाइक सीगा, उन्हें बुक कराया, जदों वो लैण गया ना ते उथे शोरूम दे विच दो बाइक पे सी, वो उहदे नाल लड़ पिया कि तू दो बाइक क्यों हैगे आ, मैं एक मंगवाया सीगा, वो कहिंदा कि मैं देखिया कि इहदी डिमांड वध रही है ते मैं एक होर मंगा लिया ताकि मैनूं प्रॉफिट हो जाए। उहनूं उहदे नाल इन्नी कन्फ्रंटेशन होई कि भी मैं लैणा ही नहीं। बट दैट साडा जिहड़ा पेशेंट है वो इन्ना नहीं कर सकता कि अपने आप नूं ना कर सके, अल्टीमेटली उहने दोनों खरीद लिया। रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लै रहा क्योंकि उन्हें रिस्पॉन्सिबिलिटी लैन तो डर लगता है, ये उहदा करैक्टर डिफेक्ट। इहदा मतलब है कि जे करैक्टर डिफेक्ट हैगा तो पिछे एडिक्शन जरूर कोई ना कोई अडिक्टिव बिहेवियर दे नाल करैक्टर डिफेक्ट जुड़े हुए। सवेरे उठते हैं सार सब तो पहला गंदा जहा फेस बना लैंदा, जां सवेरे उठ के आंदे हैं सार पहला ही कन्फ्रंट्रेशन शुरू हो जाती है, बैठे चाहते हैं आपां उहदा मजा नहीं लै रहे। हुण एक मजा ना लै सकना किसी चीज़ दे विच इह भी करैक्टर डिफेक्ट है, ये अडिक्शन है। जे कोई इंसान मैच देख रहा तो उहनूं इंजॉय नहीं कर रहा,
ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਇੰਜੋਏ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਬੀਅਰ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਸਿਗਰਟ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦਾ ਮੂਡ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਨੋਰਮਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਇੰਜੋਏ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਉਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਐਡ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਉਹ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਦਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟ। ਹੁਣ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਤੂੰ ਜੇ ਮੈਚ ਦੇਖਣ ਲੱਗਿਆ, ਜੇ ਤੂੰ ਚਿਪਸ ਖਾ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਤੂੰ ਪੌਪਕੋਰਨ ਖਾ ਰਿਹਾ, ਜੇ ਮੂਵੀ ਦੇਖਣ ਲੱਗਿਆ ਤੂੰ ਪੌਪਕੋਰਨ ਖਾ ਰਿਹਾ, ਤੇ ਇਹ ਇੱਕ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਇਸ਼ੂ ਹੈ। नहीं नहीं मतलब मैं आई एम टेलिंग यू कि मेंटल हेल्थ इतने इतने छोटे छोटे हैं। अच्छा साडे घरां दे जिहड़े रिलेशनशिप है वो मेंटल हेल्थ इशू है। हां जी हां हां वो पॉपकॉर्न की मतलब जे मूवी इतनी इंटरेस्टिंग है तो फिर पॉपकॉर्न दा की करना। हां जी बोलो सर। एक नॉर्मल आदमी जैसे मतलब सोचने और समझने की शक्ति होती है जैसे उसकी, अब जब वही आदमी एडिक्ट हो जाता है, ड्रग्स लेने लग जाता है, तब उसकी सोचने और समझने की शक्ति कम क्यों हो जाती है? बेटे जो एडिक्शन की बीमारी है ना, वो आपको सिर्फ एक चीज को अंदर बैठ जाता है, ड्रग्स लेनी और ड्रग्स छोड़नी। जब वो लेता है तो वो छोड़ने के बारे में सोचता रहता है, छोड़ता है तो लेने के बारे में सोचता रहता है। उसके बस में नहीं है, इस मतलब ही हैज नो कंट्रोल ऑन हिज मर्जी। मर्जी चल रही है अब ड्रग की, तो वो जितना मर्जी सोच ले समझ ले, मर्जी उसकी चलनी नहीं है। तो फिर एक इंसान क्या कहता है कि अगर मुझे सोच समझ से कुछ मिलना ही नहीं है तो फिर मैं ड्रग्स ही करी जाता हूँ। ठीक है, तो सोच समझ होती है लेकिन वो नीचे चले जाती है, और ड्रग टेकिंग बिहेवियर इतना डेडली बिहेवियर है, आपको ऐसे लगता है कि ऑक्सीजन का नेक्स्ट ऑक्सीजन मिलनी है। जो ड्रग साडे वास्ते ऑक्सीजन बन गई, फिर तुसी दसो सोच ते समझ कित्थे काम आएगी? हुण वेंटीलेटर च एक पेशेंट पिया, उहनूं ऑक्सीजन नहीं आ रही, ऑक्सीजन घट गई है, उहनूं ऑक्सीजन लगी हुई है, उहदी इस वेले सोच ते समझ नहीं काम आएगी। इस वेले ते ट्रीटमेंट दी सोच आएगी, जिन्नी देर उहदी अपनी ऑक्सीजन नहीं आती उन्नी देर तक उहनूं ऑक्सीजन दे उपर। यू आर वेरी राइट, उस वेले सोच समझ नहीं होंदी। इसे करके असीं कहिंदे उस वेले समझाओ ना उहनूं, कुछ ना इस तरह का करो। हाँ जे उहनूं तुसीं प्यार नाल इह करो कि चलो आपां ट्रीटमेंट करांगे, दैट्स इट। साडे हथ सिर्फ इन्ना ही है कि असीं उहनूं परसुएड करिए कि ट्रीटमेंट करा लईए। हाँ बाकी अगे ट्रीटमेंट जिहड़ा उह काफ़ी हद तक फिर सोच ते समझ नूं वापस रिवाइव करना। पर फिर भी अल्टीमेटली मैं तुहानूं कहूँगा कि कॉमन सेंस सोच समझ नूं घट रखो, क्योंकि इन्हें साड़ी एडिक्टिव बिहेवियर नूं बधाना ते इन्हें साड़ी रिकवरी नूं पिछे छड्डना। हाँ जी हाँ जी सर, वो एडिक्शन जो ड्रग्स का हम टॉपिक में है, इसमें मुझे एक बात लगता है कि वो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम सिर्फ तभी तक है जब तक वो पहली बार उसको ना ले, उसके बाद इट इज ऑलवेज अ फिजिकल प्रॉब्लम। Then you have created a physical problem. It's not a mental problem now. क्योंकि आपकी body उन chemicals के साथ एक बार react कर चुकी है और आपकी body उसको मांग रही है। लेकिन जो आप जो circumstances में आपने पहली बार उसको लिया, वहाँ तक हो सकता है कि आप depressed थे या आपको कुछ कमी महसूस हो रही थी ज़िंदगी में। उसके बाद आपने पहली बार लिया, आपको अच्छा लगा, तो आपकी body एक unnatural high में चली गई, तो आप उसको वापस मांगोगे एंड कोर इशू तो रह जाएगा, लेकिन आपने एक नई प्रॉब्लम खड़ी कर दी कि आपकी बॉडी अब एक किसी केमिकल पे डिपेंड हो गई। दैट इज इसका मतलब है जब एडिक्शन में हम बैठे हैं तो ये फिजिकल प्रॉब्लम की वजह से बैठे हैं, मेंटल प्रॉब्लम अब खत्म हो गई है, वो मेंटल गई, वो पीछे रह गई, रास्ता आपने ले ली, वो पीछे रह गई। तो अब हमारी एक फिजिकल प्रॉब्लम है, तो अगर हमारा हड्डी टूटता है तो हम ऑर्थोपेडिक के पास जाते हैं। तो अगर हमारी फिजिकल बॉडी एक ड्रग को मांग रही, क्रेव कर रही, केमिकल प्रॉब्लम हो गया है बॉडी में, सो इसीलिए हमको ये मेडिसिन, अब डॉक्टर का रोल आता है क्योंकि अब आप एक्चुअली बॉडी का प्रॉब्लम है। सो डॉक्टर दो, पहली वाली तो रह गई ना पीछे, अब वो है आपने एक जैसे होता है कि अगर आप मेरे हाथ में एक छोटी सी लाइन बनी हुई है एंड आप उसको मिटा नहीं सकते हो, लेकिन आपको उसको लाइन को छोटा करना है, तो आप क्या करोगे? आप पेन लोगे, आप एक बड़ी लाइन बना दोगे, तब आप एक बड़े प्रॉब्लम से डील कर रहे हो, वो लाइन ऑटोमेटिकली छोटी हो गई। बहुत बढ़िया, ब्यूटीफुल बेटा, दैट्स सच ए ब्यूटीफुल रियलाइजेशन।
कि वो आपकी प्रॉब्लम मूड मार्ड इशू तो पिछे रह गए, हुण तो ऑक्सीजन बन गई है। हुण मूड नूं की करना हुंदा है, ऑक्सीजन लैण वास्ते असीं नशा कर रहे, जदों असीं नहीं लैंदे तो ऑक्सीजन बंद उहनूं करदी है, सानूं डर लगदा कितें खत्म ही ना हो जाइए। तो फिर तो पहले तो हमको अपनी बॉडी को इस स्टेट में लाना है कि वो इस ड्रग के बिना रह सके, उसके बाद फिर हमको ढूंढना है कि हम क्यों गए इसमें, क्या खालीपन था मेरे में। जब हम ये हॉस्पिटल में काम करते हैं तो यहाँ पे हम बॉडी को फ्री करते हैं ड्रग से, ये अब आ गया नंबर वन स्टेज। उसके बाद हमने ये दिखाना होता है कि इसके पीछे क्या क्या चीजें पड़ी हैं जो आपको दोबारा से इस प्रॉब्लम में ला सकती है। यू आर वेरी राइट बट सर, बट ये सारे ड्रग्स का मुझे नहीं लगता कि वैलिड है। जैसे फॉर एग्जांपल वीड है, उसमें आपको फिजिकल विड्रॉल्स कोई नहीं हो रहे होते हैं, बट आपको मेंटल विड्रॉल्स हो रहे होते हैं, तो फिर ये कैसे वैलिड हुआ? बेटे जो मेंटल रिलैप्स की है तो केमिकल ट्रिगर है, तो केमिकल जब हम कहते हैं वाइटल केमिकल्स हैं पांच, डोपामिन है, ये है, एंडोर्फिन है, तो जब एंडोर्फिन होती है ओपियम के साथ, हर केमिकल का किसी ना किसी चीज के साथ कंसर्न है। एंड जो ये है ना वीड, वीड तो ऐसी चीज है, इट्स ए माइंड बेंडर, ये माइंड को ही बेंड कर देती है, और जब माइंड को बेंड करेगी उसको अपना फादर उल्टा नजर आएगा, राइट? तो वो अपने फादर को उल्टा देखेगा तो उसको एक एंजाइटी होगी, तो जब एंजाइटी होगी तो फिर ये अपनी एंजाइटी को कम करने के लिए बीट लेगा। तो ये है तो केमिकल थी, है तो केमिस्ट्री, हर चीज के पीछे केमिस्ट्री है, मूड खराब होने के पीछे भी तो केमिस्ट्री है, हम मूड को ठीक करते हैं तो ये भी एक केमिस्ट्री है, किसी इंसान में इतने टन्स ऑफ डोपामिन एक मिनट में बन जाती वो भी केमिस्ट्री है तो केमिस्ट्री है। जैसे हमने लगा कुछ भी नहीं किया, हमने अंदर धुआं लिया फिर बाहर, वो धुआं अंदर गया वो लंग्स में गया, और लंग्स में से ब्लड सर्कुलेशन में गया, और ब्लड सर्कुलेशन से ब्रेन में गया, तो उसने काम क्या करना था, पेन ठीक करनी थी, तो उसने ब्रेन को एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी प्लेयर दे दिया जो उसके लिए अब बनाना डिफिकल्ट हो, तो उसको लगता है स्पून के लिए, क्रिएटिविटी के लिए, इस चीज के लिए, उस चीज के लिए, पता तब चलता है जब ये उसके बाद आपको साइकोटिक और हेलुसिनेशन डिल्यूजन आने शुरू हो जाते हैं, सस्पिशियस हो जाता है, तो ये सारा केमिकल्स ही है, केमिकल्स खराब हो गए। एंड आई थिंक द वीड हैज बिकम द मोस्ट डेंजरस थिंग व्हिच इज कमिंग अप, सबसे ज्यादा सुसाइड अब वीड के हो रहे हैं, और लड़कियों के खास करके, गर्ल्स में, यंगस्टर। हां जी बेटा, सर ये क्या पॉसिबल है कि कोई भी लोग अपने थॉट्स को सुन सके अपने माइंड में और उस हिसाब से अपने को गाइड कर सके कि तुम ये चीज फॉलो करो या ना फॉलो करो? बेटे जो आप कह रहे हैं ना, इसको न्यू टेक्निक में से कहने हैं मेटाकॉग्निशन। हां जी सर, मेटाकॉग्निशन। मेटाकॉग्निशन का मतलब होता है कि अपनियां सोचा नू बर्ड्स आई व्यू दे नाल देख सकना, बर्ड्स आई व्यू दे नाल अपनियां सोचा नू आंदे जांदे देख सकना, इनू मेटाकॉग्निशन कहंदे आ। ये असीं टीच करते हैं कि जे तुसीं अपने थॉट्स नू सफर नू एज ए बर्ड्स आई व्यू एज ए मैक्रोस्कोपिक थिंग देखते हो, उदा तुहानूं बहुत फायदा हो सकता है, क्योंकि तुसीं जे अपने ही सोचा नू स्टडी कर रहे हो, नॉट रियलाइजिंग कि गलत है, ठीक है, कुछ है, इस तरह नहीं जज कर, सिर्फ उन्होंने आन का, उन्होंने बहाव आन का जान का, तो इट इज़ अ वेरी ब्यूटीफुल थिंग। जो तुसीं अपने आप नाल बैठते हो, तुसीं अपने मेटाकॉग्निशन देखो, जे मेरे यहोज विचार आ रहे हैं, जे यहोज विचार आ रहे हैं ना, तो इन्ना हो सकता मेरा मूड खराब हो जाए। एंड तुहानू पता लग जाएगा कि जदों भी कोई एक कैटास्ट्रॉफिक इवेंट होया उस तो पहला यह विचार चलते सी, हुण जे विचार चलने हुए शुरू होए है, वी नीड टू बी अलर्ट एंड वी नीड टू टॉक इट टू समवन, शेयर कर लीए, कुछ कर लीए। बट ये बहुत जबरदस्त एक स्किल है कि जे कोई इंसान वर्ड्स आई व्यू दे नाल अपने सोचा नू इस तरह निकलते निकलते देख सके without getting attached or offensive to those. क्योंकि सर ये चीज मैं फील कर रहे हैं, मान लो मैं करे बैठा हूँ ना, सोच रहा तो मैं कोई प्रॉब्लम नहीं सी पहला, दो साल पहला, तीन साल पहला, और दो तीन साल तो मैं ये प्रॉब्लम हो रही है, ऐसा लगता है मेरे नेबर्स है ना जेडे वो मेरी सोच नु सुन रहे हैं, मैं गाइड कर रहे हैं, एक एक चीज़ रस्ते, पानी पानी पीन जाना तां भी
ਕਿਤੇ ਬਹਿਨਾ ਜਾਂ ਕੁਛ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਿਆ ਤਾਂ ਵੀ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਗਾਈਡ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵੀ ਇਹ ਖੋਲ ਇਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰ। ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਮੰਨ ਲਓ ਮੈਂ ਹਨੂੰਮਾਨ ਚਾਲੀਸਾ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਦਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਜੀਵਨ ਫਲ ਪਾਵੇ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਸਰ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਵੀ ਅਮਿਤ ਹੈਗਾ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਰਿਅਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੈਨੀਫਿਟ ਵਾਸਤੇ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਆਪਦੇ ਬੈਨੀਫਿਟ ਆਪਦੇ ਘਰ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਯੂ ਆਰ ਐਬਸੋਲੂਟਲੀ ਰਾਈਟ ਬੇਟੇ, ਯੂ ਆਰ ਐਬਸੋਲੂਟਲੀ ਰਾਈਟ। ਇਟ ਇਜ਼ ਸੋ ਕਾਮਨ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਥੋਟਸ ਕੋਈ ਰੀਡ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਥੋਟਸ ਕੋਈ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਨਾ ਪੈਸਿਵਿਟੀ ਹੈ, ਪੈਸਿਵਿਟੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਡਾਇਰੈਕਟ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਥੋਟਸ ਕਮਾਂਡਿੰਗ ਹੈਲੂਸੀਨੇਸ਼ਨਸ ਹੈ, ਕਮਾਂਡਿੰਗ ਡਿਲੀਜ਼ਨਸ ਆ ਰਹੇ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਮੰਨਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ। ਬਟ ਇਹ ਡੋਪਾਮੀਨ ਦੀ ਐਕਸੈਸ ਕਰਕੇ ਹੁੰਦਾ, ਬ੍ਰੇਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੋਪਾਮੀਨ ਦਾ ਲੈਵਲ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਹੱਦ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਸੋਚਾਂ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੀਆਂ। ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ 100 ਟਾਈਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਨੇਬਰਸ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਚੀਜ਼ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਾਇਰੈਕਟ ਕਰੇ ਹੁਣ ਤੂੰ ਇਹ ਕਰ, ਹੁਣ ਤੂੰ ਇਹ ਕਰ। ਅਤੇ ਦੇਖੋ ਬ੍ਰੇਨ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਦੋ ਫਰੈਗਮੈਂਟਸ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਉਹਨੇ ਅਮਿਤ ਨੂੰ ਅਮਿਤ ਦੇ ਨਾਲ ਹਨੂੰਮਾਨ ਚਾਲੀਸਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖੋ ਕਨੈਕਟ ਕਰ ਲਿਆ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਇਹ ਸਾਡਾ ਬ੍ਰੇਨ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕਨਫੈਬੂਲੇਟ ਕਰਦਾ ਕਹਾਣੀਆਂ, ਐਂਡ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਕਨਫੈਬੂਲੇਟ ਕਰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਸੱਚੀਆਂ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੀ। ਐਂਡ ਸਭ ਤੋਂ ਡੇਂਜਰਸ ਇਹ ਸਟੇਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਮੰਨਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਵੱਸ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਸਾਨੂੰ ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਰੀਅਲ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ। ਬਟ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਕੁਛ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਕੁਛ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਨਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇੰਸੀਡੈਂਟਸ ਹੁੰਦੇ, ਕ੍ਰਾਈਮ ਹੁੰਦੇ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਕੁਛ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਕਰੋ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਮਿਲ ਕੇ ਇਹ ਕਰ ਲਓ। ਹੁਣ ਜੇ ਕੋਈ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਪਿੱਛੋਂ ਆਏ ਕਿ ਸਾਰੇ ਚਲੋ ਆਲ ਆਫ ਅਸ ਟੇਕ ਪੋਇਜ਼ਨ ਐਂਡ ਸੁਸਾਈਡ ਕਰ ਲਈਏ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਫਾਇਦਾ ਹੋਏਗਾ, ਜਾਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਸੁੱਖ ਸੁਖੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਅੱਛੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਸਵਰਗਾਂ 'ਚ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਇਹ ਕਿੰਨੀਆਂ ਡੇਂਜਰਸ ਆਵਾਜ਼ ਆਏ। ਬਿਲਕੁਲ ਟ੍ਰੀਟੇਬਲ ਬੇਟੇ, ਬਿਲਕੁਲ ਟ੍ਰੀਟੇਬਲ। ਵੀ ਹੈਵ ਸੋ ਮੈਨੀ ਪੀਪਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਆਪ ਬਤਾ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਟ੍ਰੀਟੇਬਲ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਹਾਂ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ ਕੁਐਸਚਨ ਹੀ ਇਜ਼ ਗੈਟਿੰਗ ਇਨਸਾਈਡ, ਕਿ ਉਹ ਦੇਖੋ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੂੰ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਬਟ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨਾ ਵੀ ਇੱਕ ਬੜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਇਨਸਾਈਡ। ਸਰ ਜਬ ਮੈਂ ਵੀਡ ਤਾਂ ਹੋਤਾ ਥਾ ਤੋ ਮੇਕੋ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜੁਆਇੰਟਸ ਕੇ ਬਾਅਦ ਐਸਾ ਲੱਗਤਾ ਥਾ ਕਿ ਇੱਕ ਇਮੈਜਨਰੀ ਫਿਗਰ ਆ ਜਾਤਾ ਥਾ, ਜਿਸਸੇ ਜੋ ਮੇਕੋ ਔਰ ਮੇਰੇ ਫਰੈਂਡ ਕੋ ਹੀ ਦਿਖਤਾ ਥਾ ਸਿਰਫ, ਹਮ ਇੱਕ ਰੂਮ ਮੇਂ ਬੈਠੇ ਹੈ ਜਹਾਂ ਪੇ ਚਾਰ ਪੰਜ ਲੋਕ ਹੈ, ਬਟ ਵੋ ਫਿਗਰ ਸਿਰਫ ਮੇਕੋ ਔਰ ਉਸਕੋ ਹੀ ਦਿਖ ਰਿਹਾ, ਹਮ ਆਪਸ ਮੇਂ ਉਸਸੇ ਬਾਤੇਂ ਕਰਤੇ ਥੇ, ਔਰ ਵੋ ਬਾਤੇਂ ਅੱਛੀ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਥੀ, ਆਈ ਡੋਂਟ ਵਾਂਟ ਟੂ ਟੈਲ ਦੋਸ ਟਾਕਸ, ਪਰ ਵੋ ਬਾਤੇਂ ਅੱਛੀ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਥੀ, ਦੇ ਆਰ ਵੈਰੀ ਨੈਗੇਟਿਵ ਟਾਕਸ। ਤੋ ਵੋ ਫਿਗਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੁਛ ਨੰਬਰ ਆਫ ਜੁਆਇੰਟਸ ਕੇ ਬਾਅਦ ਦਿਖਤਾ ਹੋਤਾ ਥਾ ਔਰ ਆਤਾ ਥਾ, ਔਰ ਵੋ ਬਹੁਤ ਤੰਗ ਕਰਤਾ ਹੋਤਾ ਥਾ ਸਰ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੇ CIA ਨੂੰ ਟਰੈਪ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਹ ਡੀ ਕੋਡ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਨਾ ਇਹ ਖਿਆਲ ਜਿਹੜੇ ਆ, ਸੋਚੋ ਤੁਸੀਂ ਲੋਜੀਕਲੀ ਆਪਾਂ ਸੋਚੀਏ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੈਠਦੇ, ਪਰ ਇਹ ਹੈ ਸਾਰੇ ਕੈਮੀਕਲਸ ਕਰਕੇ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਵਾਈਟਲ ਕੈਮੀਕਲਸ, ਇਹ ਵਾਈਟਲ ਕੈਮੀਕਲਸ ਆ। ਇੱਥੇ ਕਈ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਬੈਠੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਰੇ ਵਿਚਾਰ ਆਏ ਹੋਏ ਆ, ਬਟ ਹੁਣ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸੀਗਾ ਬੇਟੇ ਅਬੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਖਿਆਲ ਸੀਗੇ? ਗੀਤਾ ਚ ਜਿਵੇਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਭਗਵਾਨ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਨੇ ਅਰਜੁਨ ਨੂੰ ਗੀਤਾ ਸੁਣਾਈ ਸੀ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਹੈਗਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਅਰਜੁਨ ਦੀ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਹੈਗਾ ਬੰਦਾ, ਅਤੇ ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਗੀਤਾ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਮੈਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਲਵਾਂਗਾ ਗੀਤਾ ਨੂੰ।
तो मैं भी बड़ा अगे आ जाऊँगा। ऐदा नहीं सर गेंडोसिटी तो हेलूसिनेशन ना आते अपने आप को समझना कि एक्सट्रा ऑर्डनरी पावर आ गई मेरे को, मैं दुनिया के चीज़ा कर सकता जी लोग नहीं कर पा रहे, ये ग्रैंडियोसिटी है। दिस इज ऑल्सो डिलीजन ऑफ मी और कि हाँ जी कहने सर जितना बंदा इंटेलिजेंट होता है उतनी सटल और नुआंस्ड आती हैं ये हेलुसिनेशन सर। जितना आप मतलब किसी को दिखना वो समझ पाता है बंदा कि दिख रहा है कोई, लेकिन जब ऐसी हेलुसिनेशन आती है कि आप उसको पूरी तरह से रीजन कर सकते हो ना, दैट इज मच वर्स सर, क्योंकि उससे एक्चुअल प्रैक्टिकल रिजल्ट्स निकलते हैं। जैसे अगर मैं कोई माइकल एंजेलो डाविंची की बात करूं तो उसने उस टाइम पे ह्यूमन बॉडीज पे काम किया जब ह्यूमन बॉडीज को खोलते नहीं थे उस, वो भी ही हैड हिज ओन मैडनेस सर, बट उसने प्रैक्टिकल काम बना दिया, इसलिए उसकी बीमारी और डेंजरस है। मैं ना सिर्फ इसके बारे में एक ही आपको डायरेक्शन देना चाहूंगा, क्योंकि दीज आर ऑल मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम। आपने एक्सटेंट देखी है कि एक चीज देने के दो चीजें लेके आ जाए इसको भी मेंटल हेल्थ है। आप एक खाना आपने खाया दूसरे खाने की वेट करें, अच्छा लंच में क्या करेंगे, लंच में वेट करें, अच्छा शाम को क्या करेंगे, चाय के साथ क्या आएगा, समोसे मंगवा लेते हैं, अच्छा आज मौसम बड़ा अच्छा है रात को ये खाते हैं, उसके बाद ना मैं आइसक्रीम खाएंगे, ये भी मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम है। लेकिन ये जो आप बता रहे हैं आपको लगता होगा कि थोड़ी स्ट्रेंज है, बट ये भी मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम ही है, ये भी उससे केमिस्ट्री करके है जिस केमिस्ट्री करके ये वो चीज़ों कर रहे हैं। बट इन्हें मैं सारिया चीज़ों के सुजैसट ही करूँगा, आई सुजैसट कि डोंट गो फॉर स्पिरिचुअलिटी, डोंट गो फॉर फिलोसफी, डोंट गो फॉर एनीथिंग, क्योंकि साड़िया जिहड़ियां केमिस्ट्री है वो इस वास्ते नहीं बनी कि आप इन डैप्थ नॉलेज रीजनिंग ये फस गए ना तो फिर साड़ी कैमिकल इम्बैलेंस खराब हो जाएगा। सो असी जिन्ना प्रैक्टिकल चलीए साइंस नू अपना ये प्रोजेक्ट दे दिए कि साइंस कर रहा है, बस असी अपना फोकस की करना है कि मेरा इशू है मेरा ट्रीटमेंट, एक डिजीज़ है जिहड़ी कि मैनू अपने डॉक्टर काउंसलर नाल एक्सप्रैस करनी है, तो उहदे वास्ते राइट मैडिकेशन लैणी है। यदि डूंगाई जाई जावे ना जा इन्हों जिमें कह रहे हो कि पास्ट सिंगरस नाल ऐते नाल उहदे नाल रिलेट करी जाओगे वो सानू वो एक होर सिमटम आना शुरू हो जाएगा। इन डैप्थ नॉलेज डिटेल नॉलेज एवें हर चीज़ के वास्ते फिलोसफिकल थिंकिंग साढ़े वास्ते नहीं इंपॉर्टेंट, साढ़े वास्ते है कि प्रैक्टिकली आप सवेर तो लैके शाम तक की रूटीन करिए एंड जिहड़ी गल कही गई है बस उन्हों मनन की कोशिश करिए बजाय कि किसी नूं मनाण दी। रिबर्टल हुंदा ना, रिबर्टल हुंदा है कि उहदे विच हुंदा है कि एक बंदा बहस करता उहदे करता दूसरा बंदा एक रिबर्टल दिंदा, बस उत्थे गल खत्म हो जानी चाहीदी है खत्म। एंड ये जिहड़ी रिबर्टल है बस एक बारी तुसी किसे नूं कह सकते हो, उस तो बाद तुसी उहदी बहस नहीं करनी, बट जदों एक एक इंसान च 12-12 घंटे 24-24 घंटे एक बना रहा है तो तुसी दसो कि किन्नियां मतलब फिर तो आप इतनी जिंदगी लंघती आप काउंटर करते रहेंगे वो काउंटर करता रहेगा, तो इसे दे विच ही सारी एनर्जी वेस्ट हो जाएगी, फिर साड़ी लाइफ जीण का मतलब की होया। सर एक सेकेंड तो अब फिर से शुरू हुई है मेरे को आनी साइकोटिक थॉट सर, तो इनको समझना बड़ा मुश्किल था क्योंकि ये बहुत नुआंस्ड वे में आई, छोटी छोटी बात मेरे को पकड़नी पड़ी, मेरे को रिलेट करना पड़ा कि पहले कब मेरे को ऐसा फील हो रहा था, तो ये बिगिनिंग हो जैसे आप कह रहे थे ना उस दिन, ये बिगिनिंग होती है ऑफ लार्जर मोर विविड हलूसिनेशंस या डिल्यूजन्स। ये बिल्कुल ठीक है, जब आपको लगता है कि आपके अंदर कोई भी ऐसी मतलब व्हेन यू सी एंड लिसन टू अदर पीपल यू कैन रिलेट टू इट कि मेरे को ये भी हो सकता है, अगर होता है तो आपका ना कोई और काम नहीं है इसको रीजनिंग रूजनिंग ना करें, आप सीधा डॉक्टर को बता दें कि ये भी मेरे अंदर हो रहा है, तो एक मेडिसिन को छोटा मोटा एडजस्ट करके हम उसको ठीक कर सकते हैं। सर सर जैसे कंटिन्यू सर 4-5 साल से ड्रग्स ले रहे हैं तो जैसे अपनी बॉडी भी मेंटली हेल्थ भी खराब कर ली, बॉडी भी खराब कर ली, जब उसको छोड़ देते हैं और कितना टाइम मतलब लगता है रिकवर होने में, मतलब स्टार्ट हो जाती है रिकवर होना मतलब मेंटली हेल्थ से भी, तो और
फिजिकल तौर पर भी मैम। देखो बेटे ये रिकवर होने का एक हीलिंग प्रोसेस है, हीलिंग अपने आप नहीं होंगी, जो तुम ड्रग छड़ के बैठ गए हीलिंग का प्रोसेस रिकवरी का प्रोसेस साढ़े सब्जेक्ट के हीलिंग इज रिकवरी। जे तुम अपनी चीज़ा वो नहीं करनिया शुरू की जड़िया कि सू कर चाहिए दोबारा तो लाइफ स्टाइल में ठीक करने वास्ते, जिमें रूटीन रिस्पोंसिबिलिटीज़ लैनिया अपने प्रोग्राम के बिल्कुल अपने आप को फोकस करना, सब तो ज़्यादा टाइम अपने प्रोग्राम नू ही फोकस करना, आल मतलब आस पास दीयां चीज़ां तो दूर रहना, न्यूज़ तो दूर रहना, यूट्यूब दे उन्हां चैनलों तो दूर रहना जिहड़े कि तुहानूं उस पासे लैके जांदे आ। जे आपां इह चीज़ां करांगे फिर टाइम ज़्यादा लगेगा, टाइम बिल्कुल तुहाडे हाथ 'च है। जे तुसीं अपनी रिकवरी दे विच जल्दी तो जल्दी 10-15 उह दीयां चीज़ां पाओगे जिन्हां 'च तुहानूं इंट्रस्ट होएगा ते तुहाडी रिकवरी फास्ट होएगी। तो जे सिर्फ तुसीं इन्ने इत्थे ही कॉन्फिडेंट होकर बैठे रहे कि मेरी विल पावर बड़ी है मैं छड्ड लैना, तो फिर ब्रेन डैमेज शायद ना ठीक हो। मतलब हीलिंग प्रोसेस है ना, हीलिंग फास्ट भी हो सकती है, हीलिंग स्लो भी हो सकती है। हुण जे तुसीं सैर करते पे हो, अपनी मूवमेंट्स करते पे हो, फिटनेस से काम करते पे हो, तुसीं अपनी रिकवरी नूं रोज़ याद करते हो, डाटा इंटरवेंशन पढ़ते हो, सारियां चीज़ां समझण की कोशिश करते हो, रिकवरी फास्ट हो जाएगी। सो इट इज़ नॉट ए सैट टाइम बट यू कैन मेक योर रिकवरी फास्ट। तो जे तुहाडा पक्का शौक पै गया तो फिर रिकवरी मच फास्टर हो जाएगी। तो जे तुसीं रिजिस्ट ही करते रहोगे कि मैं ट्रीटमेंट तो बगैर ठीक होना, मैं मेडिसिन तो बगैर ठीक होना है, फिर ज़्यादा टाइम लगेगा। कौन? हाँ जी बेटे, उनका एक क्वेश्चन था मैं लोड करने लगा। नहीं सर, मैं ये कह रही थी कि जब हम मेंटल हेल्थ की बात करते हैं तो हम मेनली प्रॉब्लम के बारे में ही बात करते हैं, कि अगर हम किसी को बता भी रहे हैं कि ये जो तुम कर रहे हो ये ठीक नहीं है, तो हम प्रॉब्लम के ऊपर ही फोकस करते हैं, जबकि हमें बात करना चाहिए प्रॉब्लम विद सॉल्यूशन, राइट? कि ये बात है, डू इट लाइक दिस, पर हम लोग ऐसे नहीं करते हैं, इसीलिए वो एक सोशल स्टिग्मा बनता जाता है कहीं ना कहीं। अगर हम उस चीज़ के बारे में सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे तो आई थिंक कि वो एक प्रोस्पेक्टिव चेंज हो जाएगा उसका, लेकिन अभी तक हम खुद भी अगर किसी से बात करते हैं तो हम, जैसे अभी आपने एक बोला था बात कि आप टकराव करते हो, किसी को बोलते हो, फिर आपको नेक्स्ट पर्सन विल कन्फ्रंट यू, फिर वो एक बहस हो जाती है, राइट? पर वो एक बात आप एक बार बोल सकते हो कि ऐसे नहीं ऐसे करो, और वो एक सोल्यूशन के पॉइंट ऑफ व्यू से आप बोलो, रादर देन कि आप उनको यू नो टॉन्ट कर रहे हो या फिर आप उनको टोक रहे हो किसी चीज़ पे। इट्स बेटर कि कहने का एक तरीका है, राइट? और वो बड़ा सही होना चाहिए अगर आप मेंटल हेल्थ की स्पेशली बात कर रहे हो, सिंस इट्स अ सोशल स्टिग्मा, राइट? तो वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो मुझे लगता है कि जो कहीं ना कहीं हम लैक करते हैं, जो चीज बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि हमारा जो चिम ब्रेन है ना वो प्रॉब्लम को बड़ी जल्दी से आइडेंटिफाई कर लेता है, और सॉल्यूशन पे फोकस लाने के लिए आपको प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स पे जाना पड़ता है, राइट? तो वो सफर हम करना नहीं चाहते क्योंकि वो ऑटोमेटिक हो रहा है, उसमें कोई एफर्ट नहीं लगती, सॉल्यूशन ढूंढने में एफर्ट लगती है। सो जनरली क्या होता है कि हमारा दिमाग ना प्रॉब्लम को एंजॉय करना शुरू कर देता है, तो हम उसको फिर इंजॉय करते रहते हैं, इसलिए हम सॉल्यूशन पे नहीं जाते। लेकिन हम देखें यहाँ पे एक बार बात सुनते हैं, उसके बाद हमने आगे करना है कि चलो आप सॉल्यूशन पे चलिए। बट जदों पेशेंट्स आते साडे कोल 5-10 वारी सारे सेशनां दे विच प्रॉब्लम्स बारे ही गल करी जांदे, सो वी हैव टू मेक दैम पुट फुल स्टॉप टू द सॉल्यूशन पार्ट। हो गई प्रॉब्लम की गल, हो गई समझ आ गई, बट सॉल्यूशन चाहिए। ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਬਟ ਸਾਡਾ ਬ੍ਰੇਨ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬਣਿਆ ਉਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੂੰ ਲੱਭਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਦੇਖੋਗੇ ਕਿ ਇੱਕ ਸਟੋਰੀ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵੀ ਇਹ ਮੈਂ ਬਣਾਈ ਹੈ ਪਿਕਚਰ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਇਹ ਮੈਂ ਪੇਂਟਿੰਗ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਫੋਲਟ ਹੈਗੇ ਆ। ਐਂਡ ਵਿਦ ਇਨ ਵਨ ਨਾਈਟ ਸਾਰੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਨਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਫੋਲਟ ਭਰੇ ਗਏ। ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਇੱਕ ਬਣਾਈ ਸਟੋਰੀ ਬਣਾਈ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਦੱਸ, ਅਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਕਿਸੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਟੱਚ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਉਸ ਇਹ ਬੈਸਟ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੇ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਪੁੱਛਿਆ। ਸੋ ਵੈਨ ਯੂ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਦਾ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਪੀਪਲ ਕਾਂਟ ਲਿਸਨ, ਵੈਨ ਯੂ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਦਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦੇਰ ਆਰ ਸੋ ਮੈਨੀ ਪੀਪਲ ਟੂ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਬ੍ਰੇਨ ਹੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ। ਹਾਂਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਦਿਓ।
मेरा क्वेश्चन था बट समथिंग डिफरेंट फ्रॉम दैट, कि एक मैंने वीडियो देखा था उसमें बात थी कि पेशेंट जो होता है वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फील करता है या फिर अपने ही एक जोन में होता है कि खुद को पैम्पर करता है बस, तो उसमें डिसीज़ का नेम था कि नेम्ड नार्सिसिस्टिक, ऐसा कुछ नेम था, आई डोंट नो कि ऐसा कुछ है या नहीं, लेकिन मेरा क्वेश्चन ये था कि क्या ये डिप्रेशन से रिलेटेड कुछ डिसीज़ है या फिर इट्स अ डिफरेंट थिंग। देखो जे असी कुछ नाम इस तरह के दे देंगे ना विच आई डोंट एग्री राइट, मैं बहुत सारिया चीज़ा क्लीन नहीं करता लाइक परसनैलिटी डिसऑर्डर इन चीज़ों, मैं सोचता कि जो असं उन्होंने चीज़ों से लै जाने जो ट्रीटमेंट कोई नहीं है तो साडा काम सौखा हो जाता, असं प्रॉब्लम करके लेबल करके रख। हूँ जो उस पेशेंट को असं एज ए बाइपोलर ट्रीट करते हैं जो उस पेशेंट को असी उस चीज़ चो बाहर आ जाने क्लोज सर्कल तो असं कहने जो नार्सिसिस्टिक बंदा असल च सैल्फ सेंटर्ड है, ये अंदर कोई ना कोई करैक्टर डिफेक्ट्स है, ये जरा सारा दिन अपने पर फोकस रखता है तो दूसरे को तंग करता है, ये आप अंदरों बड़ा तंग है, ये पिछे की है। सो आई बिलीव कि तुम उन्ह चीज़ों का डायग्नोज ज़्यादा बनाओ जिन्हों के सोल्यूशन है, रादर के आप सिर्फ एक प्रॉब्लम कह के कह दी कोई ट्रीटमेंट नहीं है। बहुत सारिया चीज डिजीज होंगे जिसे लिखा होंगे कि हाँ यह जो हों तो फिर यह बीमारी है पर यह ट्रीटमेंट कोई नहीं, फिर तुम की करोगे। सो मैं ये लगता है कि तुम भावें कोई भी परसनैलिटी है, एंटी सोशल भी है, सब है, दे ऑल हैव द स्कोप टू रिकवर। तो ये भी एक डिप्रेशन के साथ रिलेटेड एक सिम्पटम्स आ जाता है। मतलब देखो ना बेटे, डिप्रेशन एक ब्रॉड टर्म है, तो तुम ये कह सकते हो कि दिस इज ए मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम, ही मस्ट बी सफरिंग फ्रॉम सम मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम, उसके पीछे की होएगा वो देखना पड़ेगा, ट्रॉमास है, पास्ट है, केमिस्ट्री है, जेनेटिक्स है, की चीज़ें है। कोई इंसान देखो नीयत नहीं किसी इंसान की होंगी कि वह किसी तंग करे, जो तंग कर रहा है तो मतलब अंदरों तंग है। जे तुम ये देखो भी वो कपैसिटी इन्नी है कि भी वो अपने वालों प्यार करना चाहता है पर प्यार करने का तरीका है कि किसी का नुकसान करना, तो फिर तुम वो पिछे जा सकते हो ना, तो उन्हें किस तरह का प्यार पाया, उन्हें हेटेड लाइफ चली, लोगों ने वो किया, कि कई चीज़ा आ जाएंगी। सो जो तुम ओपन माइंड रखते हो तो विच आई बिलीव बेस के तुम किसी इंसान को देखो, हर बंदे की नीयत चंगी है एंड हर बंदा बेस्ट अपनी कपैसिटी के हिसाब नाल बेस्ट कर रहा है, पर हाले वो कपैसिटी नहीं बनी एंड तुम अपनी कपैसिटी कम करते रहते हो एंड विच रिफ्लैक्ट्स के अगला बंदा भी अपनी कपैसिटी बधाए एंड जो अपनी वो कपैसिटी ठीक हो जाएगी उन्होंने अच्छी तरह समझ आ जाएगी कि किसी को समझना विन विन ठीक प्रिंसीपल है, किसी को हरा के नहीं लंघना, मुकाबलेबाजी नहीं करनी, कॉम्पीटिशन नहीं करने, अपनी लाइफ का बेस्ट दो जो थोड़ा परमात्मा ने दिता, फिर तुम उन्होंने सारे करैक्टर डिफेक्ट चो बहर आ जाते हो। एक करैक्टर डिफेक्ट ही है ना सैल्फ सेंटरनैस, अपने आप को हमेशा ही ग्रैंडियोज दिखाना, अपनी शो अप करते रहना, ये ता आता है क्योंकि साढ़े अंदर एक बिलीफ सिस्टम होंगे मुकाबलेबाजी, सू छोटे होंद तो सिखाया गया कि कॉम्पीटिशन इज द ओनली वे ऑफ सक्सैस। जो देखो कि जिन्नी वीडियो आदि सक्सैस के तीन कारण ए मोस्ट सक्सैसफुल पीपल हैव दिस इज इन कॉमन, सीईओ हैव दिस इन कॉमन, बट दिस इज नॉट डन फॉर अस, आर हैज टू बी कि असी अपनी कपैसिटी बताइए जो परमात्मा ने सू दिता हो, ठीक है। सो आई डोंट थिंक वी शुड फिक्स इन टू सर्टन वर्ड्स डायग्नोसिस। हाँ ये रेंट रही है ट्रीटिंग डॉक्टर का रेंट रही है। प्रॉब्लम विद दिस जेन जी स्पेशली जेडी न्यू जनरेशन जेन जी, सो बेसिकली उन्होंने की किया है कि ऑल दीज मेडिकल टर्म्स उन्होंने अपने कोलो बना लिया, जिवें नार्सिसिज्म इज अ वन ऑफ देम, कि अगर बंदे का कोई इदा का बिहेवियर है दैन ही इज़ द नार्सिसिज्म, मतलब इदा बहुत सारे इदा के नेम आ जिन्होंने जस्टिफिकेशन देंगे वो विद द पर्टिकुलर नेम, कोई सोशियोपाथ आ कोई लाइक दिस, सो उन्होंने डिसीज की जगह वो लेबल कर देंगे विद द स्पेसिफिक नेम। मैं ना रोज सुनता एक तो हसबेंड वाइफ एक दूजे बड़ा नार्सिसिस्टिक कहते हैं, एक बॉस में बड़ा लेबल लगता है कि ये नार्सिसिस्टिक है, ये सानू तंग कर रहा है, मैं दसो कि यह लेबल क्यों आप देंगे, ए बॉस मेरा तो है ही नार्सिसिस्टिक, इन्हें बहुत तंग आता है मेरी बेइज्जती करके, तंग करके कपैसिटी नहीं हैगी वो नार्सिसिस्टिक। अज भी मैं कोई कपल ना डील कर रहा था तो वो यही कह रहा है मेरी वाइफ नार्सिसिस्टिक है, हुण उहदा नार्सिसिस्टिक उन्हें पढ़ लिया उहदे विच उहनूं चार पांच चीज़ां मिल गई जिहड़ियां कि उहदे नाल फील करदियां उन्हें पक्का नार्सिसिस्टिक कह रहा। हुण जो तुसीं लेबल करते हो आलमोस्ट यूर मतलब तुसीं अपने माइंड नूं क्लोज कर लिया, हुण तुसीं सोल्यूशन नहीं लभोगे क्योंकि उत्थे लिखा होएगा के पर्सनैलिटी डिसऑर्डर डू नॉट हैव एनी ट्रीटमेंट,
वो मतलब दैट्स अ थिंग. हां जी सर, दैट इज व्हाट आई हैव एक्सपीरियंस्ड इन मेनी विद मेनी थेरेपिस्ट हु वर्क ऑन अ कॉग्निटिव लेवल. बात आपकी जो होती है बहुत सुपरफिशियल होती है. जैसे एक एग्जांपल है कि अगर मेरे से कोई पूछा कि अच्छा हाउ इज योर सिस्टर, टेल मी अबाउट योर सिस्टर, तो अगर मैंने बोला न्यूरोटिक, तो थेरेपिस्ट बोलेगा व्हाट न्यूरोटिक, डू व्हाट डू यू मीन, तो मैं बोलूंगा यू आर अ साइकोलॉजिस्ट, यू अंडरस्टैंड न्यूरोटिक व्हाट इट मींस. तो ये जो सर ये है, बहुत सारे थेरेपिस्ट करते हैं सर ऐसा. वैसे न्यूरोटिक वो होता है जिसको जिंदगी में आसपास की चीजें तंग करती हैं, और साइकोटिक वो होता है जो आसपास की चीजों को नजरअंदाज करके उनमें मजा लेना शुरू कर देता है. तो ये सिंपल सी है, जब आपको चीजें लोड से ज्यादा तंग करती हैं, बंदे तंग करते हैं, ऐ नहीं ठीक, वो नहीं ठीक, ऐ नहीं ठीक, तू ऐ नहीं ठीक कीता, कपड़े कहो जे पाए, देखता किचना तू, ये न्यूरोटिक की निशानी है. बड़ा बंदा औखा रहेगा. ओसीडी इज ए न्यूरोटिक, हर चीज नु देख के अपने आप नु पंगे च पाई जाना, फसाई जाना, ये न्यूरोटिक है. साइकोटिक फिर इन चीजा तो आजाद हो जाता, और नेक्स्ट स्टेज चल जाता, वो कहता है कि बस मेरी दुनिया ही मेरी, मैं कला है, मैनू की पता दुनिया च की है, देव बेटी. सर आई फील लाइक इसमें थोड़ा एक वो इननेट ह्यूमन नेचर जो होता है कि कैटेगराइज करना लोगों को, सो दैट आपको ये कंफर्ट सा मिल जाता है कि ओके अगर मैं इसको, अगर ये नार्सिसिस्टिक है, ये न्यूरोटिक है, तो आपको एक इननेट सेटिस्फैक्शन आती है कि ओके अब आई नो हाउ टू डील विद दिस पर्सन. तो वो आई फील लाइक जैसे अभी बात हुई कि जेन जी बहुत करता है ऐसे, लाइक बहुत टर्मिनोलॉजीज कई बार गलत भी यूज हो जाती हैं, बिकॉज व्हाट आई रियलाइज इज मोस्ट ऑफ द पीपल डोंट नो द मीनिंग ऑफ द वर्ड दैट दे आर यूजिंग. उन्होंने बस सुने होते हैं आसपास, तो दे आर लाइक कि या ये यूज हो रहा है. बट वो अंदर से एक सेंस ऑफ, तो आई थिंक उसमें वो बैलेंस क्रिएट करना कि यू बीइंग अवेयर ऑफ समथिंग एंड ट्राइंग टू यूज इट एज एन एक्सक्यूज फॉर समथिंग आर टू डिफरेंट थिंग्स. तो वो जो बैलेंस क्रिएट करना होता है वो आई थिंक आजकल काफी ऐसे है बेटे. पुराने जमाने में हम कहते थे ये गधा, ये ऐसी ऐसी, मतलब वोकैबुलरी तब वहां थी, ये अमली है, ये मतलब हमारे पास ये चर्सी है, तो ये पुराने जमाने की मतलब थी. अब ये इसका मॉडर्न वर्जन आ गए हैं, तो वर्ड चेंज हो गए हैं, लेकिन काम हमारा तब भी वही था, अब भी वही है, ये चर्सी है, इनू डेंट भी. अजकल देखो उन्हों किन्ना वीट नू किन्ना इंपॉर्टेंस दे रही है, सिर पे बिठाया हुआ है कि कूल है. हूँ चर्सी हों ना पिंड से तुरै फिरता से कभी इधर कभी किसी के घर, उन्होंने कोई माइंड नहीं सी करता, जो आता रोटी देता है जी, है जी स्टोनर स्टोन, मतलब ये पत्थर है, चलो इधर उधर चले गया, इधर उधर चले गया, वो कोई सिंपथी नहीं, वो कोई एम्पथी नहीं. मैं बिल्कुल ठीक कह रहा बेटा, तू हुण जिहड़ी वीड है ना 100 टाइम्स मच स्ट्रोंगर है, एंड इट इज नॉट ए जिहड़ा कहिंदे ना ऑर्गेनिक, उहदा हुण सारा सिंथेटिक रूप आ गया. उन्होंने वीड नूं इस तरह मॉडिफाई करता, जिहड़ा कैमिकल एडिक्टिव है ना उहदी इंटेंसिटी वधा दित्ती है. उहदे नाल होया की है कि साइकोटिक बिहेवियर बड़े वध गए. हाँ हाई मिलती है, पहला जिहड़ी हुंदी सी ना भंग है जिहड़ी मल मल के करदी सी, माड़ी मोटी सी, अजकल तो सारिया लबोरटरिया 100 टाइम्स मोर स्ट्रोंग है, तो वो तुम मतलब पहले ही कन्विंस कर देंगे, ये तेन सुन कर देगी, ये तेन ए कर देगी, ये तेन वो कर देगी, तो साड़ा ब्रेन भी बेचारा फॉलो कर लग पाता. यू आर राइट, अजकल की जी चर्च है वो बहुत ही वो चर्च नहीं हैगी जी 1970 होंगी. नहीं नहीं वो तो चलो पर आज वाली जी मॉडर्न वीड है ना ये बहुत डेंजरस, वेपिंग वेपिंग बड़ी डेंजरस थी, वेपिंग कहते मैं आप कहते कहते डॉक्टर साहब अंदर तो कुछ गया ही नहीं, ये कड़ा स्टमक कुछ गया, लेकिन वेपिंग के साथ जो आप कह रहे हो ब्लैक टार
हाँ जी, वो अंदर जाके हमारे लंग्स के एल्वियोलाई जहाँ पे एक्सचेंज ऑफ ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड होती है और जमान से ब्लड जो है ना प्यूरिफाई होता है, जो बिल्कुल टारगेट है जो एल्वियोलाई है वहां पे जहाँ पे एक्सचेंज होना है ना उनके अंदर वो टार जाके बैठ जाती है। अब जो वहां पे बैठ गई तो वो जो एल्वियोलाई और डैमेज होने शुरू हो जाते हैं एंड अल्टीमेटली क्या होता है कि इट इज सो कॉमन टू हैव लंग डिजीजेस जो आपके अंदर परमानेंट डैमेज कर देती है एंड एक दिन आता है कि आपको ब्रीदिंग प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है एंड दैट इज वेरी वेरी डेंजरस। आप देखें कि ये तो बहुत ही जबरदस्त है कि लंग्स ही जस्ट खत्म हो रहे हैं एंड ये इतना कॉमन है, वो नहीं है कि सिगरेट के साथ तो कैंसर है ना, तो इसके साथ तो लंग डैमेज है। आजकल सबसे ज्यादा जो लंग डैमेज है ना वो वेपिंग के साथ होता है, मतलब इतनी ज्यादा कॉमन हो गई है कि लोगों को पता ही नहीं चल रहा कि लंग डैमेज हो रहे हैं।